और सभी ट्रेन भाई सोलर के ऊपर चलेगी। इंडियन गवर्नमेंट ग्रीन ट्रेन चाहती है, मतलब सभी ट्रेन को भाई इलेक्ट्रिसिटी से चलाने चाहती है। तो इलेक्ट्रिसिटी वो कैसे भाई नेचुरल तरीके से चलाना चाहती है, मतलब ग्रीन तरीके से, नेचुरल तरीके से। तो उसके लिए रेलवे क्या कर रही है भाई, रेलवे लगाने लग रही है सोलर प्लेट। सोलर प्लांट लगाने के लिए भाई बहुत ज्यादा जगह की आवश्यकता पड़ेगी ये रेलवे को, बट उनके पास भाई एक्स्ट्रा जगह पड़ी है, बहुत ज्यादा अनगिनत जगह पड़ी है रेलवे के पास। जगह बताओ कौन सी है, वो है पटरिया। फ्यूचर में भाई सोलर प्लेट पटरियों के नीचे लगेगी, पटरियों की जगह मतलब सोलर प्लेट लगेगी। और उससे क्या होगा, सभी ट्रेन इलेक्ट्रिसिटी चलेगी और नेचुरल तरीके चलेगी, जिससे भाई हमारा ग्रीन रेलवे बन जाएगा। भारत सरकार भाई ये कहने लग रही है फ्यूचर में ऐसा हो सकता है।